नमस्कार दोस्तों। बिहार एसएससी इंटर लेवल की जो वैकेंसी आई है 2014 में ये वैकेंसी आई थी। फिर उसके बाद बहुत लंबे समय के बाद यानी लगभग 9 साल के बाद दोस्तों ये वैकेंसी आई है बिहार एसएससी इंटर लेवल वाला। इस वैकेंसी में इस बार सबसे अधिक सीट बिहार राजस्व कर्मचारी वाला पोस्ट में सबसे अधिक सीट है। और पहले जब इसका नोटिफिकेशन निकाला गया था तो बिहार राजस्व कर्मचारी वाले पोस्ट पद के बारे में कहा गया था कि इसमें कोई टाइपिंग नहीं है, यानी टाइपिंग से वाली कोई बात नहीं कही गई थी। लेकिन अब दोस्तों बहुत सारे बातें निकल के आ रहे हैं। तो इस वीडियो को बनाने का मेरा मुख्य मकसद यह था कि सही इन्फॉर्मेशन, सही जानकारी देना कि बिहार राजस्व कर्मचारी में क्या टाइपिंग टेस्ट देना है या नहीं, क्योंकि सबसे अधिक सीट इसमें है और सबसे ज़्यादा लोग इसी में फॉर्म भर सब लोगों का ये पहला चॉइस है बिहार राजस्व कर्मचारी वाला पोस्ट। दोस्तों इस बार जो नए संशोधन किए गए, ये बात सही है कि संशोधन किया गया है। बिहार सरकार रोज नए नए संशोधन कर रही है और संशोधन के साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि इसमें और भी पदों की संख्या को बढ़ाया जाएगा। संशोधन में यह बात कहा जा रहा है दोस्तों कि ऐसे मान लीजिए कि जो पहले से जो इस सरकारी सेवक इससे सरकारी सेवक हैं जिनका कार्यकाल में ही यानी सेवा काल में ही मृत्यु हो गई हो, कि आरक्षित को सीधी भर्ती है तो इनके घर में जो भी उनके बेटा बेटी होगा उनको डायरेक्ट इसमें रिक्त पदों के विरुद्ध अपेक्षित मापदंड पूरा करने पर अनुकंपा के आधार पर उन्हें जॉब दिया जाएगा। ये तो बात समझ लीजिए। नियुक्ति हेतु विचार किया जा सकेगा जिसके लिए आयु की अनुशंसा आरक्षित है। अब दोस्तों मेन बात आ रहा है कि बिहार राजस्व कर्मचारी जो नियमावली है 2011, समय समय पर नए नए संशोधन हो रहे हैं। इसमें दोस्तों ये नियम बनाए गए हैं टाइपिंग वाला। अब दोस्तों देखिए दोस्तों कि पहले तो आपको रिटन टेस्ट देना है, पीटी एग्जाम देना है, उसके बाद टाइपिंग वाला जो बात है तो ऐसा हो सकता है कि आपको टाइपिंग टेस्ट भी देना पड़े राजस्व कर्मचारी वाले जो पोस्ट है उसमें भी। तो इसकी जानकारी आपको पहले से तैयार रखना होगा, टाइपिंग की जानकारी और कंप्यूटर की जानकारी, ये सब जानकारी आपको रखना होगा। क्योंकि दोस्तों आप जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी कार्यालय ऑफिस है उसमें हर काम टाइपिंग यानी कंप्यूटर बेस हो रहा है, यानी कलम पेन वाला जो उपयोग है बहुत कम है। तो टाइपिंग हो सकता है, ठीक है। अभी कंफर्म नहीं है कि टाइपिंग होगा या नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूं कि समझ गए होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।